राम राम किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे सोनालिका ट्रैक्टर। कंपनी ने वर्ष 2026 में आज 30 वर्ष पूरे किए हैं। कंपनी की शुरुआत 1996 में होशियारपुर पंजाब में हुई थी और इस कंपनी ने जब से लेकर अभी तक पूरे भारत में 18 लाख से ज्यादा किसानों का भरोसा जीता है। और सोनालिका कंपनी 150 से अधिक देशों में अपने ट्रैक्टर को एक्सपोर्ट करती है और यह कंपनी किसानों की स्थिति को ध्यान में रखते हुए सस्ते और मजबूत इंजन वाले ट्रैक्टर बनाने वाली पहली कंपनी है। और आज सोनालिका कंपनी के 30 वर्ष पूरे होने पर कंपनी लॉन्च करने वाली है सोनालिका गोल्ड सीरीज, जिसके बारे में आप सभी को लॉन्ग वीडियो बनाकर इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। उससे पहले आप ट्रैक्टरों से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को कर दो सब्सक्राइब।